आज मैंने घर पर बनाया एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बेसन ढोकला। सबसे पहले एक कटोरी बेसन में आधी कटोरी दही डाला, थोड़ा सा नमक, हल्की सी चीनी, ग्रेटेड अदरक और चुटकी भर हल्दी मिलाई। थोड़ा सा पानी मिलाकर स्मूथ बैटर तैयार किया। आखिर में इनो डाला। बस 5 मिनट माइक्रोवेव कर। अब गरम तेल में हींग, मोटी सरसों, हरी मिर्च, कड़ी पत्ता, पानी में नमक, चीनी, विनेगर डालकर फ्लेवरफुल पानी को ढोकले के ऊपर पोर कर दिया। ढोकला रेडी।